Now it's 1,52,000 odd. Defence pension, sir, 1,17,000 odd. Now it's gone 1,19,000 odd. But I will certainly lay this paper there for on the table so that members can see it. Defence government corporatization, honourable member is not here, T.K. Selangovanji. I'd like to say corporatization is not necessarily privatization. Better performance, better functioning, better administration, bring in greater efficiency are one of the things on which the corporatization has happened. Please. I've not even finished my answer. Vinay ji, she's not there. Because it was Sri T.K. Selangovanji coming from Chennai, as he does, he's not here now, but I'll take this opportunity to say the Avadi tank factory, sir, which is the unit which is in Chennai, has been given a 7,523 crore worth order for building 118 Arjun class tanks for the Indian Army only a few months ago. 7,523 crore worth of orders for Chennai Avadi tank factory for building 118 Arjun tanks. Atmanirbhar, Indian manufacturer, public sector manufacturer, money is already given, order for 118 tanks. Thank you, madam. So, when he is not here, please let her speak. Thankful for that. Giving so much amount from Kavadi tank factory. Thank you. So questions were raised on food subsidy, fertilizer subsidy, allocation on Manrega, reduction in the outlay for health, and also negligible increase for social sector. So I think this has been answered even during the budget speech. However, I would just like to draw the attention of honourable members. These apprehensions about adverse impact on changes in the outlay are not well-founded, sir. Manrega particularly is a demand-driven program. So as and when demand comes in, we do place it. The amount in 21-22 BE, sir, is 73,000 crore. And the actual, the RE, revised estimate for 21-22, is 98,000, much higher than the BE. But the BE this year, for 22-23, for the year beginning April 1st, is 73,000 again. So we've not reduced from the BE of last year. Meaning the current running year's BE is exactly the BE we have given for the forthcoming year commencing 1st April. And let me remind you, the RE for this year is already 98,000. Please, Vinay Viswamji. Please, let her speak. Please. Sir, demand driven, demand is there. Provision is made whenever there is a demand. Sir, food subsidies, sir. Koi pending nahi hai, sir. I want to please someone. Come on, don't keep giving running commentary, sir. This is going on record and I am not even given a chance to give reply to each one of the running commentaries. Let's be talking on facts. You corner me on facts, I'll give you the reply. If I'm wrong, please hold me responsible. But no point if you keep shifting the milepost. When I've answered one, already a running commentary on a milepost being changed. I'll answer that also, sir. Is this going to be running like this? I'm sorry to have to seek the protection on this. I'm requesting all the members, please. I'm honestly ready to answer every question, sir. Please. Sir, on the food subsidy, again, concern was raised. Provision under food subsidy, is it coming down? The provision under food subsidy, again, sir, covers the gap between the issue price of the food grains and their economic cost. When there is no change in the issue price of PDS food grains, the question of any adverse impact on beneficiaries does not even arise.
Now, food food subsidy provisions, sir. 21-22, 2.43 lakh crores. 21-22 again, RE, 2.87 lakh crores. So when the food subsidy is required, more than what was mentioned in BE, we have readily provided without any hesitation. So the additional expenditure of 1 lakh crore has gone under the PM Garib Kalyan Anna Yojana. So Garib Kalyan Anna Yojana started with 2.43 lakh crores. Please, 1 minute. Sir, Finance Minister is replying to the demand for grants appropriation bill. I propose that we may extend the sitting of the House till her reply is over. Yes, sir, BSC ka bhi nirnay tha, sadan ki sahmati hai, Maniya Mantri ji ki reply tak hum baithe. Please. Thank you, sir. So, the food subsidy provision, sir, of 1 lakh, additional 1 lakh crore for the additional expenditure has gone for the Garib Kalyan Anna Yojana scheme, which was under the BE in 21-22, beginning of this financial year, we gave 2.43 lakh crores. In the RE itself, it has gone to 2.87 lakh crores. And for the coming year, we have given it as 2.07 lakh crores, and therefore, there is no reduction in the sense of that which is required, we are continuously giving. Fertilizer subsidy, sir. Another one very important concern, which I think even at the beginning we have mentioned about it, similar to the food subsidy, the outlay and the fertilizer subsidy covers the gap between the issue price and the economic cost. When issue price to farmers of fertilizers has not been changed, there can be no adverse impact on the farmers. In 21-22, which is the current year which is running, the BE was 79,530 crores. The RE, which is actually even now, has been raised to 1.40 lakh crore due to rising global fertilizer prices, and the input prices are also going up. So the BE 22-23, which is coming budget, we have already given fertilizer subsidy 1.05 lakh crores, which is 31% more than 21-22 BE. One, the last time when the import price went up, we bought it, we made sure that burden is not shifted. This time too, the allocation is 31% more than the last year's allocation. Manrega, I've already explained, sir. So largely, I think issues raised by honorable members have all been, I think, addressed. The particular point about why we have to go through the infrastructure funding route has been severally explained, but the multiplier effect is what has made us go through that route than any other. Revenue expenditures multiplier effect is not substantial, and therefore we have chosen to go through that route. So therefore the supplementary demand for grants has come with only demands which have immediate impact on the common people, particularly through the Avas Yojana and the explanations that I've given for those emergency expenditures. I seek the House and the cooperation of the entire House for supporting this demand for grants, and also for the excess demand for grants, which is as a result of a PAC's recommendation. Thank you very much. Thank you. I shall first put the motion regarding consideration of the appropriation number 3, Bill 2022 to vote. The question is that the appropriation number 3, Bill 2022, as passed by Lok Sabha, be taken to consideration, please. Those in favor will please say aye. Aye. Those against will please say no. I think the ayes have it, the ayes have it, the ayes have it, the motion is adopted. We shall now take up clause by clause consideration of the bill. Clauses 2, 3 and the schedule stand part of the bill. Those in favor will please say aye. Those against will please say no. I think the ayes have it, the ayes have it, the ayes have it. Clauses 2, 3 and the schedule are adopted. Clause 1, the enacting formula and the title stand part of the bill. Those in favor will please say aye. Those against will please say no. I think the ayes have it, the ayes have it, the ayes have it. Clause 1, the enacting formula and the title are adopted.
Srimati Nirmala Sitharaman to move that the bill be returned. Sir, I rise to move that the bill be returned. Motion moved that the bill be returned. The question is that the bill be returned. Those in favour will please say aye. Aye. Those against will please say no. I think the ayes have it, the ayes have it, the ayes have it, the bill is returned. I shall now put the motion regarding consideration of the appropriation number 2 bill 2022 to vote. The question is that the appropriation number 2 bill 2022 as passed by Lok Sabha be taken into consideration. Those in favour will please say aye. Aye. Those against will please say no. I think the ayes have it, the ayes have it, the ayes have it, the motion is adopted. We shall now take up clause by clause consideration of the bill. Clauses 2, 3 and the scheduled stand part of the bill. Those in favour will please say aye. Aye. Those against will please say no. I think the ayes have it, the ayes have it, the ayes have it. Clauses 2, 3 and the schedule are adopted. Clause 1, the enacting formula and the title stand part of the bill. Those in favour will please say aye. Aye. Those against will please say no. I think the ayes have it, the ayes have it, the ayes have it. Clause 1, the enacting formula and the title are adopted. Srimati Nirmala Sitharaman to move that the bill be returned. Sir, I move that the bill be returned. Motion moved that the bill be returned. The question is that the bill be returned. Those in favour will please say aye. Aye. Those against will please say no. I think the ayes have it, the ayes have it, the ayes have it. The bill is returned. Honourable members, the House stands adjourned to meet at 11 hours on Tuesday, the 22nd March 2022. तो आप देख रहे थे सीधा प्रसारण राज्यसभा का, जहां पर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने विनियोग विधेयक पर हुई चर्चा का जवाब दिया और उन्होंने साफ तौर पर कहा कि किसी भी तरह से राज्य के का जो राज्य का हस्तांतरण होता है उसको केंद्र के द्वारा वापस नहीं लिया जाता है। फिलहाल यहां रुकेंगे एक ब्रेक के लिए और ब्रेक के बाद जब वापस लौटेंगे तो आपको दिखाएंगे क्या है इस वक्त की महत्वपूर्ण खबरें। खबर पर नजर में वाह मेरे स्मार्ट किसान, स्मार्टफोन है, डाटा भी है और कृषि नेटवर्क ऐप आए, खेती की हर समस्या का समाधान, बीज का चयन, फसल बीमारी के उपचार, आसपास के मंडियों के भाव, अब हमारे हाथ में हर समाधान। कृषि नेटवर्क, किसान का स्वाभिमान, डाउनलोड करें अभी के अभी। वर्षों में और खबर पर नजर के इस विशेष अंक में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं निखिल सिंह और खबर पर नजर में हम उन खबरों को आपको दिखाते हैं जिन पर दिन भर रहती है विशेष, जिन्होंने सुर्खियां बटोरी होती हैं और जिन पर सभी की नजरें रहती हैं, ऐसी खबरों को हम आपके लिए लेकर आते हैं। तो आज की जो खबरें हैं उनकी शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच में उच्च स्तरीय समिट की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन ने आज दूसरी भारत ऑस्ट्रेलिया ऑनलाइन शिखर बैठक में हिस्सा लिया। दूसरी भारत ऑस्ट्रेलिया ऑनलाइन शिखर बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि पिछले कुछ वर्षों में भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच संघर्षों में संबंधों में उल्लेखनीय प्रगति हुई है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि बेंगलुरु में सेंटर ऑफ एक्सेलेंस फॉर क्रिटिकल एंड इमेजिंग टेक्नोलॉजी पॉलिसी की स्थापना की घोषणा का प्रधानमंत्री ने स्वागत किया। पिछले कुछ वर्षों में हमारे संबंधों में उल्लेखनीय प्रगति हुई है। ट्रेड और इन्वेस्टमेंट, डिफेंस और सिक्योरिटी, एजुकेशन और इनोवेशन, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इन सभी क्षेत्रों में हमारा बहुत करीबी सहयोग है। कई अन्य क्षेत्र जैसे क्रिटिकल मिनरल्स, वाटर मैनेजमेंट, रिन्यूएबल एनर्जी, कोविड-19 रिसर्च में भी हमारे बीच कोलैबोरेशन तेजी से बढ़ा है। और प्रधानमंत्री ने कहा कि सीईसीए का शीघ्र समापन हमारे आर्थिक संबंधों, आर्थिक पुनरुद्धार और आर्थिक सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण होगा। प्रधानमंत्री ने कहा कि क्वाड में भी दोनों देशों के बीच अच्छा सहयोग चल रहा है।
कोड में भी हमारे बीच अच्छा सहयोग चल रहा है। हमारा यह सहयोग फ्री, ओपन और इंक्लूसिव इंडो पैसिफिक के प्रति हमारी प्रतिबद्धता को दर्शाता है। क्षेत्रीय और वैश्विक स्थिरता के लिए क्वाड की सफलता बहुत महत्वपूर्ण है। और ऑस्ट्रेलिया द्वारा 29 पुरावशेषों को भारत वापस लाया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऑस्ट्रेलिया से वापस लाए गए इन पुरावशेषों का निरीक्षण किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय पुरावशेषों और कलाकृतियों को लौटाने की पहल के लिए पीएम स्कॉट मॉरिसन का विशेष रूप से धन्यवाद दिया। प्राचीन भारतीय कलाकृतियों को लौटाने की पहल के लिए मैं आपको विशेष रूप से धन्यवाद देना चाहता हूं। और आपने जो कलाकृतियां भेजी हैं, इनमें राजस्थान, पश्चिम बंगाल, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, इसके साथ कई अन्य भारतीय राज्यों में से अवैध तरीके से निकाली गई सैकड़ों वर्ष पुरानी मूर्तियां और चित्र हैं, और इसके लिए मैं सभी भारतवासियों की तरफ से आपका विशेष आभार व्यक्त करता हूं। अब इनको जो आपने हमें मूर्तियां लौटाई है, सारी चीजें लौटाई है, उसको सही स्थान पर लौटाया जा सकेगा। मैं सभी भारतीय नागरिकों की तरफ से इस पहल के लिए आपका फिर से एक बार हार्दिक आभार व्यक्त करता हूं। विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन के बीच हुई शिखर वार्ता को सार्थक और रचनात्मक बताया। विदेश सचिव ने कहा कि दोनों नेताओं ने द्विपक्षीय, क्षेत्रीय और बहुपक्षीय महत्व के मुद्दों पर चर्चा की। Today's summit was held over an hour and covered the entire range of bilateral issues that were there before us. The wide-ranging discussions also covered regional and multilateral issues of interest. Prime Minister Modi indicated that as two democracies, India and Australia had similar goals and aspirations. Prime Minister Scott Morrison welcomed India's 2023 G20 presidency. The agenda of the meeting covered the status of various new initiatives and mechanisms agreed under the Comprehensive Strategic Partnership. The Prime Ministers exchanged views on how COVID-19 had impacted across the globe. और विदेश सचिव ने कहा कि प्रसार भारती और स्पेशल ब्रॉडकास्टिंग सर्विस ऑफ ऑस्ट्रेलिया के बीच समझौता पत्र पर हस्ताक्षर हुए हैं, जिसमें दोनों देशों के प्रसारणकर्ताओं के बीच कार्यक्रमों का आदान प्रदान हो सकेगा। एंड साइनिंग ऑफ एन एमओयू बिटवीन प्रसार भारती एंड द स्पेशल ब्रॉडकास्टिंग सर्विस ऑफ ऑस्ट्रेलिया। इट वुड बेसिकली अलाउ फॉर एक्सचेंज ऑफ प्रोग्राम्स, एक्सपर्टीज इन दिस सेक्टर। And would facilitate daily slots on television channels in Australia for Doordarshan India, Doordarshan News and DD Sahyadri. और अब खबर उत्तराखंड से। उत्तराखंड में अगले मुख्यमंत्री के नाम से पर्दा उठ गया है। नया मुख्यमंत्री चुनने के लिए बीजेपी विधायक दल ने आज बैठक की, जिसके बाद पुष्कर सिंह धामी को एक बार फिर से विधायक दल का नेता चुना गया है। बैठक में केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, केंद्रीय मंत्री मीनाक्षी लेखी सहित कई गणमान्य नेताओं ने शिरकत किया। और इस पूरी खबर पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता देहरादून से उर्मिलेश जुड़ रहे हैं। उर्मिलेश, बेहद जिसको कहते हैं कि बहुत समय तक ये एक सस्पेंस बना हुआ था कि आखिर कौन उत्तराखंड का मुख्यमंत्री बनेगा, क्योंकि पुष्कर सिंह धामी अपनी सीट से चुनाव हार गए थे, लेकिन बावजूद उसके उनको ऐसा लगता है कि जो उन्होंने नेतृत्व प्रदान किया राज्य में और जो जीत हासिल की उसका इनाम उनको एक बार फिर से मिला, और एक बार फिर से विधायक दल ने और बीजेपी ने उन्हीं पर अपना विश्वास आया है। जी निखिल, बिल्कुल, जैसे कि लंबे समय से कई कयासों को जो है आज विराम लग गया है, और यहाँ पर जो है एक बार फिर से तमाम मिथकों को तोड़ते हुए
भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ पर जो है और शीर्ष नेतृत्व ने, केंद्रीय शीर्ष नेतृत्व ने यहाँ पर पुष्कर सिंह धामी पर जो है विश्वास जताया है। उत्तराखंड की मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी एक बार फिर से जो है पुष्कर सिंह धामी के कंधों पर दी है। निखिल, अगर आप देख सकते हैं मेरे पीछे की यहाँ पर तमाम जो है भीड़ लगी हुई है और इस भीड़ में तमाम जो मीडिया कर्मी है, तमाम जो यहाँ पर विधायक है, इसके अलावा जो यहाँ पर समर्थक है, लगातार मिठाई बांटने का दौर निखिल यहाँ पर चल रहा है। और कह सकते हैं एक तरफ से कि एक ये खुशी है जहां पर कि उत्तराखंड के एक युवा जो मुख्यमंत्री है पुष्कर सिंह धामी, उनको एक बार फिर से जो है यहां पर जिम्मेदारी सौंपी गई है। निखिल, अगर धामी की बात करें तो धामी 16 सितंबर 1975 को जन्म है। इनके पिताजी जो है पूर्व सैनिक थे और इनके जो है दो बच्चे हैं, शादीशुदा गीता धामी इनकी वाइफ है। लखनऊ विश्वविद्यालय से जो है छात्र राजनीति से इन्होंने अपना जो है करियर शुरू किया है और ये कह सकते हैं कि इन्होंने जो है बीए और एलएलबी के साथ साथ तमाम जो और डिग्रियां हैं, कई और डिग्रियां इनके पास भी हैं। इन्होंने लंबे समय तक जो है निखिल ये कह सकते हैं कि सामाजिक जीवन में काम किया है और ये कह सकते हैं कि उत्तराखंड में जो है इन्होंने 2002 से 2008 तक ये युवा मोर्चा की अध्यक्ष रहे हैं उत्तराखंड के। साथ ही है विशेष जो कार्याधिकारी थे भगत सिंह कोश्यारी, जो महाराष्ट्र के अब राज्यपाल हैं वर्तमान में, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री थे, उनके विशेष कार्याधिकारी रहे। साथ ही यह जो है उत्तराखंड में दर्जाधारी मंत्री भी जो है ये रहे हैं 2010 से 2012 में। इस तरीके से जो है ये और जो है खटीमा से 2012 से 2017 तक, 2017 से 2022 तक जो है ये मुख्यमंत्री माफ कीजिएगा विधायक रहे हैं और 4 जुलाई को जो है 2021 से जो है ये इनको जो है मुख्यमंत्री का जो है यहाँ पर पदभार सौंपा गया था। निखिल, जिस तरीके से कि बहुत कम समय पुष्कर सिंह धामी के पास था अपने आप को साबित करने का, उस लिहाज से देखा जाए तो कहीं ना कहीं एक यहाँ पर विराट जीत दिलाने में पुष्कर सिंह धामी का एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है और जिसका नतीजा आज ये निकला है कि कहीं ना कहीं पुष्कर सिंह धामी को एक बार जो है शीर्ष नेतृत्व ने जो है विश्वास जताया है और मुख्यमंत्री जो है पद से नवाजा है उनको। निखिल, बिल्कुल, जो सभी लोग जो एक सबसे बड़ा प्रश्न जो आ रहा है कि आखिर ऐसी क्या वजह रही जो पुष्कर सिंह धामी पर पार्टी ने और विधायकों ने फिर से विश्वास जताया और 6 महीने के भीतर उनको फिर से कहीं ना कहीं किसी सीट से विधायक चुने जाने का उनके ऊपर प्रेशर भी होगा और उसके साथ ही साथ निखिल एक अभी जी जी लेकिन अभी एक बड़ी सूचना ये आ रही है कि पुष्कर सिंह धामी जो है राजभवन पहुंचे हैं और 23 तारीख को उनका जो है यहाँ पर अब राज तिलक की तैयारी की जा रही है। यहाँ पर परेड ग्राउंड को भव्य तरीके से सजाया गया है, तमाम शीर्ष नेताओं के साथ साथ आला जो केंद्रीय मंत्री है और प्रदेश के मुख्यमंत्रियों को यहाँ पर जो है निमंत्रण भेजने का सिलसिला शुरू हो गया है और लिहाजा लगातार यहाँ पर जो लड्डू है और जो पटाखे हैं उन पटाखों की गूंज और लड्डू जो यहाँ पर खिलाए जा रहे हैं, कहीं ना कहीं जो है तमाम खुशियाँ यहाँ पर एक दूसरे से साझा की जा रही है। निखिल, बिल्कुल, प्रश्न हमारा फिर से वही है कि आखिर हार जाने के बावजूद अपनी सीट वो हार गए थे, पार्टी को जरूर उन्होंने जीत दिलाई लेकिन अपनी सीट हार गए थे, उसके बाद तमाम तरह के कयास लगाए जा रहे थे, क्या वजह रही कि पुष्कर सिंह धामी पर एक बार फिर से पार्टी ने विश्वास जताया है? जी निखिल, बिल्कुल, कहीं ना कहीं पुष्कर सिंह धामी ने जो बहुत कम समय उनको मिला था, जैसे कि हमने पहले भी अपने दर्शकों को बताया है कि चुनाव से बहुत कम समय पहले उनको जो है मुख्यमंत्री पद यहां पर सौंपा गया था, इतने अल्प समय में उन्होंने तमाम जो राज्य के विकास कार्य किए हैं, केंद्र की तमाम स्कीमों को जो है वो आम जनता जनमानस तक पहुँचाने में उन्होंने जो बहुत अल्प समय में काम किया है, उसके अलावा भी पूरे प्रदेश भर में वो घूमे हैं मुख्यमंत्री, जितने कम समय उनके पास था उससे कम से कम समय में, इतने कम समय होने के बावजूद भी वो पूरे प्रदेश में उन्होंने भ्रमण किया है, तो लिहाजा कहीं ना कहीं जो यहाँ पर विकास कार्य थे उन विकास कार्यों को उन्होंने अपने कम समय रहते हुए भी रफ्तार दी है और आगे जो है शीर्ष नेतृत्व ने कहीं ना कहीं उन पर विश्वास जताया है। निखिल, इस बात को जो है शीर्ष नेतृत्व ने इस बात को जो है स्वीकारा है कि इतने कम समय में जब पुष्कर सिंह धामी इन तमाम चीजों को साबित कर सकते हैं विकास कार्यों को लेकर के, तो आने वाले जो तमाम जो योजनाएं होंगे केंद्र सरकार की, बहुत सारी योजनाएं जैसे कि हमारे दर्शक जानते हैं उत्तराखंड में चल रही है, उन दोनों योजनाओं को और साथ ही उत्तराखंड के समग्र विकास को लेकर के कहीं ना कहीं धामी जो है युवा होने के साथ साथ एक सुयोग्य उम्मीदवार भी है मुख्यमंत्री के। निखिल, कुछ बस संक्षेप में आपसे जानना चाहेंगे, अंतिम सवाल, कोई प्राथमिकता अभी तक बताई है उन्होंने मुख्यमंत्री पद पर चुने जाने के बावजूद, कोई एजेंडा अभी अपने डिक्लेयर किया है या अभी उसके लिए कुछ इंतजार करना होगा? जी निखिल, हमने जैसे कि उनके उनको जो है ऑफ कैमरा हमने बात की थी तो उस समय तक
ये बस कयास ही था कि धामी जी को यहाँ की जिम्मेदारी उनके कंधों पर दी जा रही है, डबल इंजन सरकार के उत्तराखंड में वो पायलट होंगे। तो जब हमने कहा था कि अब आप जो है उत्तराखंड के जो है मुख्यमंत्री बनने वाले हैं, 12वें मुख्यमंत्री बनने वाले हैं, 5वीं जो विधानसभा है उसके, तो क्या कुछ आपकी जो है राज्य को लेकर के क्या कुछ आपकी जो है योजनाएं होंगी, किन चीज़ों को आपको जो है केंद्र बिंदु में आप रखेंगे, क्या कुछ आपकी जो है प्रतिबद्धताएं होंगी राज्य को लेकर के? तो उन्होंने उनका यही कहना था कि देखिए मुख्यमंत्री जो शीर्ष नेतृत्व की जो जिम्मेदारी मुझे सौंपी है उस जिम्मेदारी में कहीं ना कहीं मैं खरा उतरने की कोशिश करूंगा और उत्तराखंड के समग्र विकास को लेकर के, क्योंकि यहाँ पर कई सारे जो मुद्दे हैं निखिल, जैसे कि हमारे दर्शक जानते हैं, रोजगार है, पलायन है, उसके अलावा भी जो है पहाड़ की और कई जो समस्याओं को लेकर के जो पुष्कर सिंह धामी ने कहा है कि हमारी प्रतिबद्धताएं रहेंगी कि समग्र उत्तराखंड का विकास किया जाए। निखिल जी, निश्चित तौर पर बहुत शुक्रिया उर्मिलेश इस तमाम बातचीत और जानकारी के लिए। तो उत्तराखंड से खबर ये कि पुष्कर सिंह धामी को फिर से मुख्यमंत्री पद के लिए चुना गया है। विधायक दल की बैठक में उन्हें अपना नेता चुना गया है और अब उन्हें 6 महीने के भीतर विधायक भी बनना होगा। फिलहाल वो एक बार फिर से मुख्यमंत्री पद की कुर्सी पर विराजमान होंगे। फिलहाल यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए और ब्रेक के बाद जब वापस लौटेंगे तो देखेंगे कि मणिपुर में एन वीरेंद्र सिंह ने आज मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली। वाह मेरे स्मार्ट किसान, स्मार्टफोन है, डाटा भी है और कृषि नेटवर्क ऐप, खेती की हर समस्या का समाधान, बीज का चयन, फसल बीमारी के उपचार, आसपास के मंडियों के भाव, अब हमारे हाथ में हर समाधान। कृषि नेटवर्क, किसान का स्वाभिमान, डाउनलोड करें अभी के अभी। ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। अभी तक हमने उत्तराखंड की बात की थी, अब बात कर लेते हैं मणिपुर की, जहां पर भी विधानसभा के चुनाव संपन्न हुए थे और बीजेपी ने एक बड़ी जीत हासिल की। एन वीरेंद्र सिंह ने इम्फाल में मणिपुर के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली। राज्यपाल ने एन वीरेंद्र सिंह को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। समारोह में भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा सहित कई गणमान्य लोग मौजूद थे। इसके अलावा मणिपुर में शपथ ग्रहण समारोह में 5 अन्य लोगों को मंत्री पद की शपथ दिलाई गई, जिसमें एक महिला मंत्री भी शामिल है। और मणिपुर के मुख्यमंत्री एन वीरेंद्र सिंह ने आज राज्य के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेने के बाद पत्रकार वार्ता में कहा कि मैं अपने सभी सहयोगी और विधायकों की सराहना करता हूं जिन्होंने मुझे समर्थन दिया है और राज्य के लोगों का भी आभार व्यक्त करता हूं। उन्होंने सरकार का पहला कदम बताया कि इस राज्य में भ्रष्टाचार को मुक्त बनाना है। उन्होंने कहा कि राज्य से भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए वो दिन रात काम करेंगे। And my government's first act should be anti-free corruption state. I will try to make a corruption-free state. Okay. I will work day and night to abolish, to wash out corruption from the state, and the next. I'll try to watch out the any kind of drug related matter from the street. यार रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद जब वापस लौटेंगे तो बात करेंगे गोवा की। वाह मेरे स्मार्ट किसान, स्मार्टफोन है, डाटा भी है और कृषि नेटवर्क ऐप, खेती की हर समस्या का समाधान, बीज का चयन, फसल बीमारी के उपचार, आसपास के मंडियों के भाव, अब हमारे हाथ में हर समाधान। कृषि नेटवर्क, किसान का स्वाभिमान, डाउनलोड करें अभी के अभी।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है और बात कर लेते हैं गोवा की सियासत की। जैसा कि हमने आपको बताया, उत्तराखंड से खबर दी और उसके साथ ही साथ मणिपुर से खबर दी। गोवा में भी बीजेपी ने जीत हासिल की हाल ही में संपन्न हुए विधानसभा चुनावों में, और गोवा में विधायक दल का नेता चुने जाने की प्रक्रिया चल रही है। गोवा में आज भाजपा विधायक दल की बैठक हुई जिसमें विधानमंडल दल में पार्टी के नेता का चयन किया जाएगा। इस मौके पर पार्टी के सभी प्रमुख लोग इस बैठक में उपस्थित रहेंगे। केंद्रीय मंत्री और गोवा में भाजपा के ऑब्जर्वर नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा है कि जो नियम है उसके तहत ही पूरी प्रक्रिया की जाएगी। तो निश्चित तौर पर गोवा में पूर्ण बहुमत से सरकार बनाई है। 40 में से 20 सीटें बीजेपी ने हासिल की है और उसके साथ ही साथ दूसरे अन्य लोगों का भी समर्थन बीजेपी को हासिल है। तो इस बार निश्चित तौर पर बीजेपी के लिए ये किसी जो ये जीत है वो उनकी विकास योजनाओं को जो गोवा में पिछले 5 वर्ष में चलाया था ये उसका द्योतक है, और कहीं ना कहीं उसका जो रिपोर्ट कार्ड था उसको पब्लिक ने सराहा और वापस वोट बैक किया सत्ता में। हमारे साथ हमारे संवाददाता देवेंद्र इस पूरी खबर पर जुड़े हुए हैं गोवा से। देवेंद्र, क्या कुछ खबर है, क्या अपडेट है, कब तक, क्योंकि वहां के लिए भी जिज्ञासा है लोगों के मन में कि क्या प्रमोद सावंत दोबारा राज्य के मुख्यमंत्री बनेंगे। लगभग ऐसा ही तय हुआ है। अभी बीजेपी विधायक दल की मीटिंग चल रही है जी। पहले दौर में 1-to-1 मीटिंग हो गया, जो सेंटर से ऑब्जर्वर आए थे उन्होंने सभी विधायक से 1-to-1 बात की, और अब सब विधायक के साथ एक साथ मीटिंग चल रही है जी। उसके बाद गवर्नर को जाके मिलेंगे और गवर्नमेंट बनाने का दावा करने वाले हैं जी। जी जी, निश्चित तौर पर ये कब तक उम्मीद है तय होने की, ये जो बैठक है कितनी चलेगी, और दूसरी बात, राज्य में जो विधायकों का गणित है, 20 सीटें बीजेपी को प्राप्त हुई थी 40 में से, अभी क्या संख्या बल है बीजेपी के पास में, और निश्चित तौर पर स्थायी सरकार तो बनेगी, क्या संख्या बल आप बताएंगे, क्या जानकारी है अभी राज्य की जो सियासी गुणा गणित है अगर उसकी बात करें तो। गोवा का टोटल 40 सीट है, उसमें से बीजेपी ने 20 सीट जीते हैं जी। 3 निर्दलीय विधायक ने बीजेपी को सपोर्ट किया है, और MJP के 2 विधायक है उन्होंने भी गवर्नमेंट को सपोर्ट किया है जी। तो 40 में से 25 का जो मैजिक फिगर है वो बीजेपी के पास है, और बीजेपी को फर्म गवर्नमेंट बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है जी। नई सरकार को कब तक शपथ लेना है, कुछ उम्मीद, कोई जानकारी? आज विधायक दल का नेता चुना जाएगा, उसके बाद शपथ कब तक ली जाएगी? हाँ, अभी विधायक दल का नेता चुनने के बाद गवर्नर के पास जाके गवर्नमेंट का फॉर्मेशन का दावा करेंगे, और 23 से 25 तारीख तक कभी भी एक दिन गवर्नमेंट का फॉर्मेशन हो सकता है। चलिए, तो वहां पर भी लगभग तय है जैसा कि आप बता रहे हैं, प्रमोद सावंत के नाम पर शायद मुहर लग जाए। फिलहाल अभी इसका आधिकारिक घोषणा की जानी बाकी है क्योंकि अभी बैठक जो है विधायक दल की वो चल रही है। बहुत शुक्रिया इस तमाम बातचीत और जानकारी के लिए देवेंद्र। और यहां रुकेंगे एक और छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद जब वापस लौटेंगे तो आपको बताएंगे कि आज राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किन लोगों को दिए पद्म पुरस्कार। वाह मेरे स्मार्ट किसान, स्मार्टफोन है, डाटा भी है और कृषि नेटवर्क ऐप, खेती की हर समस्या का समाधान, बीज का चयन, फसल बीमारी के उपचार, आसपास के मंडियों के भाव, अब हमारे हाथ में हर समाधान। कृषि नेटवर्क, किसान का स्वाभिमान, डाउनलोड करें अभी के अभी। ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। और राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने आज वर्ष 2022 के लिए 2 पद्म विभूषण, 8 पद्म भूषण और 54 पद्मश्री पुरस्कार प्रदान किए। राष्ट्रपति भवन में आयोजित प्रथम नागरिक अलंकरण समारोह में राधेश्याम खेमका को साहित्य एवं शिक्षा क्षेत्र के लिए मरणोपरांत पद्म विभूषण पुरस्कार प्रदान किया गया। ये पुरस्कार उनके बेटे कृष्ण कुमार खेमका ने ग्रहण किया। इसके साथ ही राष्ट्रपति ने पहले रक्षा प्रमुख रहे जनरल बिपिन रावत को मरणोपरांत सिविल सेवा के लिए पद्म विभूषण प्रदान किया। ये पुरस्कार जनरल रावत की दोनों बेटियां कृतिका और तारिणी रावत ने ग्रहण किया। वहीं नागरिक अलंकरण समारोह में राष्ट्रपति ने कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद को लोक कार्य के लिए पद्म भूषण प्रदान किया। इसके अलावा नागरिक अलंकरण समारोह में गुरमीत बाबा को लोक गायन कला के लिए मरणोपरांत पद्म भूषण प्रदान किया गया। उनकी पुत्री ने राष्ट्रपति से ये पुरस्कार ग्रहण किया। इसके साथ ही एन चंद्रशेखरन को व्यापार एवं उद्योग क्षेत्र में कार्य करने के लिए पद्म भूषण प्रदान किया गया।
राष्ट्रपति ने पैरालंपिक खेलों में 2 स्वर्ण और 1 रजत जीतने वाले जेवलिन खिलाड़ी देवेंद्र झांझरिया को पद्म भूषण पुरस्कार प्रदान किया। इसके साथ ही राष्ट्रपति ने राशिद खान को कला क्षेत्र के लिए एक पद्म भूषण पुरस्कार प्रदान किया। राष्ट्रपति ने राजीव महर्षि को सिविल सेवा के लिए पद्म भूषण पुरस्कार प्रदान किया। राष्ट्रपति ने डॉक्टर साइरस सोली पूनावाला को व्यापार एवं उद्योग के लिए पद्म भूषण पुरस्कार प्रदान किए। राष्ट्रपति ने स्वामी सच्चिदानंद स्वामी को साहित्य एवं शिक्षा के लिए पद्म भूषण पुरस्कार प्रदान किया। तो खबर पर नजर के आज के इस अंक में बस इतना ही। हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।